तो गाइस फाइनली Xiaomi की तरफ से Xiaomi Mi 10 Qualcomm का लेटेस्ट प्रोसेसर Qualcomm Snapdragon 865 और साथ ही क्वाड ईयर कैमरा के साथ बहुत ही जल्दी इंडिया के अंदर लॉन्च होगा। Xiaomi की तरफ से लीन बीन ने जानकारी देते हुए कहा कि Xiaomi की Redmi K30 स्मार्टफोन में आपको Qualcomm Snapdragon 765 का प्रोसेसर दिया जाएगा जो कि 5G एडिशन के साथ आएगा। और Xiaomi की तरफ से कहना है कि आने वाले 2020 में Xiaomi अपना जो है 10 5G स्मार्टफोन मार्केट के अंदर लॉन्च करेगा। और Xiaomi की तरफ से कहना है कि ये डिवाइस आपको नए साल के स्टार्टिंग मंथ में ही इसको लॉन्च किए जाने की ज्यादा उम्मीद है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में। तो इस डिवाइस के अंदर आपको 6.7 इंचेस की एक वाटर ड्रॉप नॉच IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगा और जिसका रेजोल्यूशन आपको 1440 बाई 2560 पिक्सल का देखने को मिल जाता है और जिसके अंदर आपको पिक्सल डेंसिटी जो है 438 ppi की देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस के प्रोसेसर के बारे में। तो इस डिवाइस की मल्टीटास्किंग और गेमिंग और ब्राउजिंग के लिए यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 865 का प्रोसेसर दिया जाएगा और जिसके अंदर आपको ग्राफिक कार्ड Adreno 640 का देखने को मिल जाएगा। और गाइज ये डिवाइस आएगा Android 9 Pie के साथ जो कि बेस्ट होगा Xiaomi के खुद के MIUI 11 के ऊपर। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा सेटअप के बारे में। इस डिवाइस के रियर साइड में आपको 4 कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा जिसके अंदर आपको हो सकता है कि 108 मेगापिक्सल या फिर 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया जाएगा। इसके साथ आपको 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा भी मिल जाएगा। और इस डिवाइस के कैमरा फीचर्स की बात करें तो कैमरा फीचर्स में आपको डिजिटल जूम, ऑटो फ्लैश, फेस डिटेक्शन और टच टू फोकस जैसे फीचर देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ ही आपको फ्रंट में भी वीडियो कॉलिंग और सेल्फी के लिए 25 मेगापिक्सल या फिर 32 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा दिया जा सकता है। और गाइज इस डिवाइस का आपको बेस वेरिएंट 6GB रैम और 64GB इंटरनल स्टोरेज के साथ देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इस डिवाइस की बैटरी के बारे में। तो इस डिवाइस के अंदर आपको 4500 mAh की बैटरी दी जाएगी और साथ ही में आपको बॉक्स के अंदर फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो गाइज फाइनली बात की जाए इस डिवाइस के प्राइसिंग के बारे में तो अभी तक इस डिवाइस के बारे में कोई भी कंफर्म प्राइस रेट नहीं रखी गई है, लेकिन ज्यादातर चांसेस है कि ये डिवाइस आपको 30 से 40 हजार के अंडर में देखने को मिल सकती है। लॉन्च डेट के बारे में बात की जाए तो ये डिवाइस आपको 2020 के स्टार्टिंग मंथ में ही देखने को मिल सकता है। तो आई होप गाइज कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी तरह के नए नए टेक्निकल वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन वाली और नोटिफिकेशन वाली बेल को भी प्रेस करें।